आज मैं आया हूँ लाहौर की सबसे बड़ी इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट हाल रोड में, जहाँ पर आप नए और पुराने हर तरह के मोबाइल सेल और परचेज कर सकते हैं। और आज मेरा हाल रोड में आने का मकसद अपने मोबाइल का पैनल चेंज करवाना था। आज इस व्लॉग में मैं आपको हाल रोड में मौजूद एक ऐसी दुकान दिखाऊंगा जहाँ से मैं अपने मोबाइल रिपेयर करवाता हूँ। और अगर मुझे कोई मोबाइल सेल या परचेज करना हो तो मैं इन भाई के पास ही आता हूँ। हाल रोड में मौजूद इस मार्केट का नाम लकी सेंटर कहलाता है और ये दुकान लकी सेंटर के शुरू में ही मौजूद है, जहाँ पर इस भाई ने बहुत मुनासिब पैसों में मेरे मोबाइल का पूरा काम किया। मोबाइल रिपेयर करवाने के बाद मुझे ये भाई नजर आए जो कि आलू चने बेच भी रहे थे और उनको हवा भी लगवा रहे थे। और ये पंखा जिस अंदाज में घूम रहा था मुझे तो देखकर बहुत हैवी वाइब आ रही थी। यहाँ पर ये अंकल जी फुल इंग्लिश माहौल में आलू चने बेच रहे थे और इन्हीं के बिल्कुल सामने आपको मोबाइलों के बहुत से ऐसे स्टॉल नजर आएंगे जहाँ पर आप अपने एक्सपेंसिव मोबाइल सस्ते दामों में सेल कर सकते हैं। मैं जब भी हाल रोड आऊँ और व्हाट्सएप की मुर्गियों के विंग्स ना खाऊं ऐसा हो ही नहीं सकता। मैं जब भी हाल रोड आता हूँ तो मैं व्हाट्सएप की मुर्गियों के क्रिस्पी विंग्स लाजमी खाता हूँ। आपको हर वक्त इनकी दुकान पर रश ही मिलेगा। शाम के 5 बज रहे थे और ये 4 बजे दुकान खोलते हैं और मैं भी मोबाइल ठीक करवाने 4 बजे के बाद आया था ताकि मैं ये विंग्स खा सकूं। और यहीं पर आपको विंग्स के 5 से 6 स्टॉल्स और भी नजर आएंगे, मगर हाल रोड में चिकन विंग्स की सबसे पुरानी दुकान व्हाट्सएप की है और बहुत से लोग इनके पास दूर दूर से ये चिकन विंग्स खाने जरूर आते हैं। हाल रोड में मौजूद ये दुकान व्हाट्सएप चिकन विंग्स वाले के नाम से मशहूर है। इसके अलावा यहाँ से आपको चिकन लेग पीस और पोटा वगैरह भी मिल जाएगा। और रात के टाइम तो इनके पास इतना रश होता है कि अपनी बारी का इंतजार करने के लिए लाइन में लगना पड़ता है। आप जब भी लाहौर की इस मार्केट हाल रोड में आए तो ये चिकन विंग्स लाजमी ट्राई करिएगा, आपके पैसे बिल्कुल भी ज़ाया नहीं होंगे। अब मैं इसकी प्राइस की बात करूँ तो यहाँ से आपको एक चिकन विंग 40 रुपए का मिलेगा। ये चिकन विंग इतना क्रिस्पी और स्वादिष्ट था कि आप भी इसकी तारीफ किए बगैर नहीं रह सकेंगे। व्लॉग अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर कर देना और व्हाट्सएप की मुर्गियों के विंग्स भी खा लेना। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।